आज आप जानेंगे कॉफ़ीज़ कफ सिरप के बारे में। इसके क्या क्या फ़ायदे हैं। इसके फ़ायदे हैं, आप इसे ऑल टाइप ऑफ कफ में ले सकते हैं, डिस्निया में ले सकते हैं, एफोनिया में ले सकते हैं। अगर आपकी ब्रीथिंग डिफ़िकल्ट है तब भी आप इसका यूज़ कर सकते हैं। कॉफ़ीज़ बहुत ही इफ़ेक्टिव सिरप है फॉर लंग डिसीज़ के लिए, रेस्पिरेटरी सिस्टम के लिए। तो आप इसे एक बार यूज़ करके देख सकते हैं अगर आपको इन तीनों में से कोई भी प्रॉब्लम है तो।